हेलो गाइस, वेलकम टू दिस चैनल। मैं हूं गीत और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके बारे में, ज़ेप K20 कीबोर्ड के बारे में। ये एक बेसिक सा कीबोर्ड है, कह लो कि एक अपने बजट में चीपेस्ट कहूँगा कीबोर्ड के सेक्शन में। इससे चीपेस्ट में तो अमेज़ॉन पे नहीं देखा और कोई कीबोर्ड होगा, थर्ड पार्टी कंपनीज होंगे बहुत, पर एक ज़ेब्रॉनिक की तरफ से आने वाला कीबोर्ड यही एक मिला मुझे 330 रुपये में। तो 330 रुपये में ये वाला जो ज़ेब्रॉनिक के तरफ से आने वाला एक बेसिक सा कीबोर्ड जो मैंने मंगवाया था अपने लैपटॉप के लिए। लैपटॉप की कहानी क्या है उसके बारे में मैंने अपने पहले वाले वीडियो में बताया, तो आपको अगर वो देखना हो तो मेरा पहले वाला वीडियो देख लेना। तो यहाँ पर 5 चीज़ों की बात करूँगा, कंक्लूजन को छोड़ के 4 चीज़ हो गया। तो 4 चीज़ों में आपको पहला, बिल्ड क्वालिटी। देखो गाइस, हमको भी पता है, तुमको भी पता है कि एक बेसिक सा कीबोर्ड का बिल्ड क्वालिटी क्या होता है, पर मैं इसको सिर्फ आपको नहीं दिखाऊंगा कि ये वीडियो में कि आपका इस बिल्ड क्वालिटी कैसा है इसका। मैं इसके साथ साथ कंपेयर भी करूँगा, क्योंकि मेरे पास एक और कीबोर्ड है जो कि एग्जैक्टली आप कह लो कि 300 से 350 के प्राइस में मैंने लोकल मार्केट से जाके लिया था उस टाइम पे। तो वो वाला जो कीबोर्ड है वो एकदम कह लो कि एक बेसिक सा, मतलब कि चीपेस्ट सा कीबोर्ड है। ये वाला देख सकते हो एकदम टूट फूट गया, पर हम इसके बारे में भी आज बताएंगे कि इसके साथ कंपेयर करेंगे कि क्या ये 300 रुपये में अभी जो मिल रहा है वो आपको सही मायनों में वैल्यू फॉर प्रोडक्ट है कि नहीं। तो बिल्ड क्वालिटी की बात करते हुए हम बताएंगे कि भाई जो ये देख सकते हो इसका थिकनेस, ये काफ़ी थोड़ा सा थिक आपको मिलता है। ये थिक का एक वेरी इम्पॉर्टेंट रोल है कि एक बॉडी को थिक होने की वजह से आपका जो इस पे देखो साइड में यहाँ पर देखो मिल रहा है बेजल्स। ये बेजल्स भी आपको स्लिम मिल रहा है, पर ऐसा नहीं कि स्लिम आपको टूट जाए ऐसे कुछ। ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, स्टडी है। इसमें आपको कीज़ भी आप देख लो, यहाँ पर जो कीज़ है ना वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी बड़ी मिलती है। तो आपको अगर मेरे जैसे ऐसे बड़े बड़े हाथ है तो आप आसानी से हो जाएगा। और मैं नहीं कहूँगा कि ये बहुत कॉम्पैक्ट है, डेफिनेटली ये कॉम्पैक्ट तो नहीं है। मेरे यहाँ पर हाथ से देख लो, आप मेज़र कर लो। यहाँ पर मैं अपने हाथ से मेज़र करके दिखाऊँ तो मेरे यहाँ पर आता है, यहाँ पर आता है। तो आप देख ही सकते हो कितना कॉम्पैक्ट है इसका साइज़। पर कॉम्पैक्टनेस की बात अगर छोड़ के मैं एक चीज़ बताऊँ तो यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी है उसमें काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया। यहाँ पर जो टाइपिंग के लिए मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पर तो टाइपिंग को यहाँ पर मेनली फोकस करके ये कीबोर्ड मुझे लगता है बनाया गया, क्योंकि यहाँ पर देखो यहाँ पर जो मेन यहाँ पर स्पेस बार है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। बाकी अगर कीबोर्ड में देखने जाओ तो वहाँ पर स्पेस बार काफ़ी छोटा हो जाता है, तो आपका जो फिंगर है वो काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि टाइपिंग में ऑब्वियसली स्पेस बार ज़्यादा यूज़ होता है, तो आप यहाँ पर स्पेस बार को आसानी से एक्सेस कर सकते हो और काफ़ी बड़ा यहाँ पर दिया हुआ है। इसके बाद बात करते हैं इसके केबल्स के बारे में। यहाँ पर जो केबल्स आपको बिल्ड क्वालिटी में देखने को मिलता है, इसमें कोई ऐसे नॉर्मल से ही केबल आपको देखने को मिलता है। ये 1.2 यहाँ पर मेंशन किया है। अभी इसके साथ आपको जो USB केबल मिलता है उसमें भी कोई अगर आपको सुनहरी वाली चीज़ देखने को नहीं मिलती। ये नॉर्मल सा ही एक USB A टाइप पोर्ट है, तो यहाँ पर देख सकते हो। तो नॉर्मल से USB A टाइप पोर्ट है, कोई सुनहरा कलाकारी इसमें नहीं की गई। पर हाँ, बिल्ड क्वालिटी वाइज मुझे ये कीबोर्ड काफ़ी स्टडी सा लगा। और अगर मैं कंपेयर की बात करूँ तो कंपेयर में देखो मेरे पास ये वाला जो मैंने कीबोर्ड बताया ये टूट फूट गया है, मुझे भी पता है, पर मैं एक कंपेयर की पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ कि ये वाला देख लो और ये वाला देख लो। इस वाले 2 कीबोर्ड को अगर आप कंपेयर करने जाओगे तो कंपेयर में आपको एक चीज़ को तो मैं कहूँगा कि कीबोर्ड के मामले में ये मुझे यहाँ पर जो कीज़ है वो थोड़ा सा मुझे फ्लैट मिलता है, ये वाला थोड़ा सा लिफ्टेड कीज़ है, तो इसकी वजह से आपको जो टाइपिंग एक्सपीरियंस रहेगा वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। पर एक चीज़ ध्यान रखना जो मैंने अपने एक्सपीरियंस में नोटिस किया, जो कि मेरे इस वाले कीबोर्ड में क्या होता था कि इस वाला कीबोर्ड शायद से फ्लैट होने की वजह से, और मुझे नहीं पता मे बी सम हाउ, बट ये वाला कीबोर्ड का जो स्मूथनेस है ना, मतलब कि आपका जो ये प्रेस करने के बाद ये थोड़ा सा हार्ड मुझे देखने को मिला। ओके, सो एक बार बॉक्स पे नज़र मार ले, क्योंकि बॉक्स में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पेसिफिकेशन आपको आपको इम्पोर्टेंस लगती है तो स्पेसिफिकेशन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है कि इसका क्या है क्या नहीं। पर मैं यहाँ पर बता देता हूँ, यहाँ पर आपको शायद से विजिबिलिटी में थोड़ा सा इशू आए, पर यहाँ पर जो आपको मिलता है वो कीस्ट्रोक्स लाइफ। अभी कीस्ट्रोक्स लाइफ का तो पता नहीं, यहाँ पर 5 मिलियन टाइम्स दिया है, पर 5 मिलियन टाइम्स इसका कोई
कोई क्यों यूज़ करे मुझे नहीं पता। तो मतलब ये बात तो क्लियर है कि इसका जो यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि मैंने कई ज़्यादा वीडियोस देखे इसकी वीडियो के बनाते के टाइम पे, क्योंकि वहाँ पर की स्ट्रोक लाइव यहाँ पर जो भी कीबोर्ड में इंस्टा वो ज़्यादातर आपको रहता है कि जो कि आपको 800 से 1000 से ऐसे वाला रेंज में और इससे ऊपर वाला जो कि भी कीबोर्ड है उसमें अगर की स्ट्रोक्स का जो होता है आपका लाइव वहाँ पर मेंशन किया रहता है, पर यहाँ पर आपको की स्ट्रोक लाइव यहाँ पर मेंशन किया है जो कि है 5 मिलियन। अभी आता है हम लोग का तीसरा बात। यहाँ पर हम बात करेंगे रुपये की के बारे में। रुपये की यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि आप बजट में देखोगे तो रुपये की बहुत ज़्यादा कीबोर्ड में आपको मिल जाएगा। पर जो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये वाला कीबोर्ड में आपको स्पेसिफिकली इंस्ट्रक्शन के साइड इंस्ट्रक्शन वाइज आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है कि यहाँ पर कैसे आप इस वाले रुपये की को एक्टिवेट करके अपने लैपटॉप वगैरह डेस्कटॉप वगैरह पे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर जो रुपये की का सिंबल है वो सिर्फ नाम का नहीं है, इसका मतलब कि आप यूज़ कर सकते हो फुल फ्लैश। यहाँ पर भी है, देखो ये वाला रुपये की वाला है, यहाँ पर देखो कि ये वाला भी रुपये की वाला मिल रहा था, पर यहाँ पर कोई ऐसे डिस्क्राइब नहीं किया ना उस टाइम पे कि ये ऐसे कैसे आप एक्टिवेट करो उसको यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पर पूरे के पूरे आपको इंस्ट्रक्शन दिए हुए, यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन देख के आप यूज़ कर सकते हो, वरना मेरा पूरा वीडियो देखने के बाद आप ऐसे ही प्रो बन जाओ। मैं आपको ले चलता हूँ अपने लैपटॉप के स्क्रीन पर और यहाँ पर पूरे तरीके से आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे आप करोगे इसका यूज़। तो गाइस यहाँ पर आप गूगल पे जब जाओगे, गूगल पे जाने के बाद आपको जाना है K20 ड्राइवर लिखना है जेब्रानिक्स। वहाँ पर आप जाने के बाद ड्राइवर वाले सेक्शन पे जाने के बाद यहाँ पर सर्च बटन पे लिखना है K20 टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको ड्राइवर देखने को मिल जाएगा रुपये की वाला, ऊपर डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पर इंस्टॉल कर लिया, मतलब कि डाउनलोड कर लिया। यहाँ पर डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर जो भी यहाँ पर फाइल्स दिया हुआ है सभी फाइल्स को आपको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। पहले आपका जो भी एक्सट्रैक्ट करने की लोकेशन है वहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लो। एक्सट्रैक्ट करने के बाद मैं दिखा देता हूँ क्या होने का। ये यहाँ पर मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया। यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करने के बाद क्या होता है कि आपका जो मेन है वो दो एप्लीकेशन है। अब ये दो एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है। पहले वाला आपको ये वाला एप्लीकेशन यूज़ करना है, इसमें आपको सिस्टम में आपको पता चल जाएगा, मतलब कि रुपये की का सिंबल आपको सिस्टम में आ जाएगा। उसके बाद ये जो लेआउट वाला कीबोर्ड का फैक्टर रहता है कि यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको लेआउट मिलेगा। यहाँ पर जैसे रुपये 40 कीबोर्ड लेआउट दिया हुआ है, तो इसका इंस्टॉलेशन करने के बाद ये वाला लेआउट आ जाता है सिस्टम में। ओके गाइस, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, ताकि बहुत से लोग जो भी ये कीबोर्ड को लेने की सोच रहे हैं उन तक ये वीडियो पहुंचे, यूट्यूब इसको रिकमेंड करे। और एक चीज़, यहाँ पर मैं अमेज़ॉन का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उससे आप कोई भी चीज़ परचेस कर सकते हो। सिर्फ ये नहीं, कोई भी चीज़, उससे हमारे चैनल पे थोड़ा सा ग्रोथ होए। सपोर्ट करना हो तो सब्सक्राइब कर दो।